Let's see one question. The question will help you to understand more about the concept of paging. So in the question they have given, consider a system in which LA, that is a logical address, which is of 7 bits, physical address 6 bits, page size 8 words. Then they are asking for the calculate the number of pages and the number of frames. Now let's see one by one. So first of all, logical address. So logical address, we already know logical address is created by the CPU. Means CPU gives some address which we will take as a logical address, and from there we try to calculate something. What is that something? Logical address is of two things. Logical address is comprised of two things. One is a page number and the other part is page offset. Page offset, or we can say size of the page, means the most significant bits, you cannot change it. The most significant bits, MSBs, are page number, and the LSBs are representing the page offset and page size. Now the point is ki logical address is given as 7 bits, means the logical address space is 7 bits. No, logical address is of 7 bits, means the total size is represented with the 7 bits. This is a very important point. I have already written some numbers. Let's say 2 raised to power 7 is 128. Means here 128 is the space, is the total size. But 128 can be represented with how many bits? 7. How? As we know, 128 means how many numbers? 0 to 127. In 128, how many numbers will be there? What is the range? 0 to 127. And what is the maximum number? 127. So 127 ko hum kaise represent karte hain? With the 7 ones. 3, 4, 5, 6, 7. So if you convert this 1111 into decimal, then it will be 127. Means 127 tak ke maximum number ko represent karne ke liye mere ko kitni bit chahiye? 7. To 7 bit se maine kitna space represent kiya? 128. To yani yahan pe logical address is not 7. The space is not 7. Space is actually 128. But how many number of bits are used to represent that is 7. So means yahan pe main yahan pe pure pe likh sakta hu ki total number of bits are representing, that is logical address, is 7. Lekin us 7 mein se kuch bit page number ki hai aur kuch bit page offset ki hai. To isko calculate karne ke liye mere ko dono mein se kahin na kahin ek cheez mere ko pata honi chahiye. To yes, mere paas page size yahan pe given hai. Page size ya page offset ek hi baat hai. पेज साइज कितना दिया हुआ है? 8 वर्ड्स. अब यहां पे एक और छोटा सा पॉइंट है, दैट इज वर्ड. वर्ड, नाउ व्हाट इज वर्ड? वर्ड इज अगेन द, इट इज अ रिप्रेजेंटेशन. मिनिमम यूनिट टू रिप्रेजेंट द मेमोरी इज एक्चुअली अ वर्ड. हम हमेशा अपने सिस्टम में भी बात करते हैं कि मेरा जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट है, 64 बिट है, तो यानी वहां पे हम जो रिप्रेजेंटेशन क्या कर रहे हैं एक्चुअल में, कि हमारा जो सिस्टम है, हमारा सीपीयू हमेशा एक वर्ड या दो वर्ड या तीन वर्ड को कॉल करता है. मतलब कहने का कि वर्ड और बाइट एक्चुअल में एक ही चीज है. अगर आपको कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ तो आप सिंपल कह सकते हो कि वन वर्ड इज इक्वल टू वन बाइट. बट हाँ, वन वर्ड कैन हैव टू बाइट, वन वर्ड कैन हैव फोर बाइट ऑल्सो. लाइक 32 बिट सिस्टम है तो कितने बाइट बने? 32 बिट सिस्टम में मेरे पास 4 बाइट बने. तो यानी वहां पे एक वर्ड का साइज कितना हुआ? 4 बाइट. तो ये डिपेंड करता है अलग अलग सिस्टम पे, लेकिन यहाँ पे हम सिंपल न्यूमेरिकल्स सॉल्व कर रहे हैं. तो न्यूमेरिकल्स में अगर जहां पे आपको सिंपल वर्ड दिया हो तो आप वर्ड की जगह रिप्लेस कर सकते हो सिंपल बाइट से. लेकिन ये ध्यान रखना कि अगर कुछ भी नहीं मैंशन तो यानी वन वर्ड इज इक्वल टू वन बाइट. लेकिन अगर मेंशन किया हुआ है कुछ तो उसके अकॉर्डिंग यू हैव टू सॉल्व फर्दर. तो हम इसको वर्ड या बाइट को एक ही चीज मान सकते हैं. पेज साइज, अब यहां पे 8 नंबर ऑफ बिट्स नहीं है टू रिप्रेजेंट, ये यहां पे साइज दिया हुआ है, मतलब पूरा स्पेस दिया है. तो यानी अगर मेरा टोटल साइज कितना? 8 बाइट. 8 बाइट को रिप्रेजेंट करने के लिए, 8 बाइट्स को रिप्रेजेंट करने के लिए मेरे को कितनी बिट चाहिए? 3 बिट.
यहाँ पे ये जो 8 दिया है दिस इज नॉट एक्चुअली द बिट्स, दिस इज व्हाट द साइज मींस, मेरे को ये चीज गिवन है यहाँ पे ये, तो 8 को रिप्रेजेंट करने के लिए, टोटल 8 नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए मेरे को कितनी बिट चाहिए, 3. सो 2^3 इज 8. तो यानी यहाँ पे मेरे पास पेज ऑफसेट को रिप्रेजेंट करने के लिए 3 बिट्स आर रिक्वायर्ड. तो 7 बिट का टोटल था, 3 बिट मेरे पास ऑफसेट ने ले ली, तो बाकी कितनी बिट बची, 4. तो यानी यहां पे मैं क्या बोल सकता हूं, हाउ मेनी नंबर ऑफ बिट्स आर यूज्ड टू रिप्रेजेंट द पेज नंबर इज 4. बट अगेन डोंट बी कंफ्यूज्ड, नंबर ऑफ पेजेस आर नॉट 4, द नंबर ऑफ पेजेस हाउ यू हैव टू कैलकुलेट, 2^4, दैट इज 16. सो हेयर वी आर जस्ट राइटिंग द नंबर ऑफ बिट्स रिक्वायर्ड टू रिप्रेजेंट, बट जब हम एक्चुअल में स्पेस चाहिए, जब मुझे एक्चुअल में वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो 2^ में वी कैलकुलेट. सो सिंपली मेरे पास एक क्वेश्चन का आंसर आ गया, व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ पेजेस, 2^4, दैट इज 16. और अगर आपसे ये पूछ लें कि नंबर ऑफ बिट्स रिक्वायर्ड टू रिप्रेजेंट द टोटल नंबर ऑफ पेजेस, 4. सिंपल. नाउ फिजिकल एड्रेस की बात करते हैं. फिजिकल एड्रेस इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द मेन मेमोरी, मतलब मेन मेमोरी के साइज के ऊपर डिपेंड करता है कि मेरे पास फिजिकल एड्रेस कितना होगा, मतलब टोटल जो मेन मेमोरी का साइज उसको मैं कितनी बिट से रिप्रेजेंट करता हूं, दैट इज एक्चुअली अ फिजिकल एड्रेस. तो यहां पे मेरे पास डायरेक्ट गिवन है फिजिकल एड्रेस 6 बिट का, मतलब टोटल बिट्स कितनी चाहिए मेरे को रिप्रेजेंट करने के लिए, 6. लेकिन यानी फिजिकल एड्रेस स्पेस कितना है, टोटल स्पेस कितना है, दैट इज 2^6. ऑलवेज रिमेंबर दिस इज द बिट्स, दीज आर द बिट्स, एंड अगर स्पेस निकालना है तो 2^6, और 2^6 कितना है, 64. तो यानी मैं यहां पे कह सकता हूं व्हाट इज द साइज ऑफ मेन मेमोरी अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन, ऑल्दो इट इज नॉट आस्क्ड बट सिंपल, व्हाट इज द साइज ऑफ मेन मेमोरी, 64 बाइट्स, या 64 वर्ड्स भी बोल सकते हो आप. तो टोटल नंबर ऑफ, टोटल साइज ऑफ द मेन मेमोरी 64 वर्ड्स, बट उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हाउ मेनी बिट्स, 6 बिट्स आर यूज्ड. तो 6 बिट्स मेरे पास पता लग गई. अब मेरे को यहां पे ऑलरेडी पता है कि फिजिकल एड्रेस इज अगेन कंप्राइज्ड ऑफ टू थिंग्स, जैसे यहां पे पेज नंबर, पेज साइज है, यहां पे फ्रेम नंबर, फ्रेम साइज, या फ्रेम ऑफसेट भी बोल सकते हो आप इसको. तो फ्रेम ऑफसेट या फ्रेम साइज इज ऑलवेज इक्वल टू द पेज साइज, वी ऑलरेडी नो, क्योंकि हर एक पेज को मैं प्रॉपरली फिट कर सकूं एक फ्रेम के अंदर, उसके लिए मुझे फ्रेम का साइज और पेज का साइज हमेशा सेम लेना पड़ता है. सिंपल सा कॉन्सेप्ट है. अगर आप कुछ भी सामान कोरियर करवाने जाते हो, तो जो भी सामान आप कोरियर करवा रहे हो उसको जिस एनवलप में आप डालते हो, क्या एनवलप आप बहुत बड़े डबल ट्रिपल साइज का लेते हैं? नहीं, हम ट्राई करते हैं कि पूरा वो एनवलप में फिट आ जाए, सो दैट जो उसके अंदर चीज है वो मूव ना करे. तो द सेम कॉन्सेप्ट, जो पेज का साइज हम ले रहे हैं वही हम फ्रेम का साइज ले रहे हैं. तो हम सिंपली यहाँ पे जो पेज का साइज दिया हुआ आपको, तो डोंट गेट कंफ्यूज, फ्रेम का साइज भी वही है. तो कितना साइज है, 8, बट 8 इज द साइज, नंबर ऑफ बिट्स यूज 3, क्योंकि 8 को हम कितने बिट से रिप्रेजेंट करते हैं, 3 से. और डोंट गेट कंफ्यूज, हमेशा याद रखना कि ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू हमेशा सेम ही होगी, हमेशा सेम होगी. तो अगर मेरे पास टोटल साइज 6 का है, 3 बिट इसने ले ली, तो बाकी कितनी बिट बची, 3. तो यानी हाउ मेनी नंबर ऑफ फ्रेम्स, फ्रेम नंबर्स आर नॉट 3, नंबर ऑफ फ्रेम्स आर 2^3, विच इज 8. सो अगेन आई गॉट द सेकेंड आंसर ऑल्सो, हाउ मेनी नंबर ऑफ फ्रेम्स, 8. तो मैं अगर सिंपल सी रिप्रेजेंटेशन करूं, तो मैं यहां पे आपको रिप्रेजेंट करके बता सकता हूं कि टोटल नंबर ऑफ 0, 1, लाइक दैट 2 अप टू 7. सो टोटल नंबर ऑफ फ्रेम्स विल बी 8, तो उनको नंबरिंग दे सकते हो आप 0 to 7. सो हाउ मेनी नंबर ऑफ फ्रेम्स, 8. और यहां पे अगर मैं पेजेस की बात करूं, तो मेरे पास पेजेस कितने हैं टोटल, टोटल नंबर ऑफ पेजेस 2^4, दैट इज 16, दैट इज टोटल 16, बट मैक्सिमम नंबर इज 15. तो यानी जब आप नंबरिंग देते हो, तो 0, 1, 2 अप टू 15, दैट इज द मैक्सिमम नंबर. सो दिस इज हाउ वी रिप्रेजेंट द नंबर ऑफ पेजेस एंड नंबर ऑफ
फ्रेम्स. अब यहाँ पे ऑल दो इन्होंने पूछा नहीं है, बट अगर आपसे इनकेस पूछ लें, लेट से कि इन दिस स्ट्रक्चर देर इज वन पेज टेबल, देर इज वन पेज टेबल, देन हाउ मेनी नंबर ऑफ एंट्रीज इन द पेज टेबल, हाउ मेनी नंबर ऑफ एंट्रीज इन द पेज टेबल. वी ऑलरेडी नो द नंबर ऑफ एंट्रीज इन द पेज टेबल इज ऑलवेज इक्वल्स टू द नंबर ऑफ पेजेस. हमेशा याद रखना, नंबर ऑफ एंट्रीज इन अ पेज टेबल ऑफ अ पर्टिकुलर प्रोसेस, ऑफ अ प्रोसेस इज ऑलवेज इक्वल्स टू नंबर ऑफ पेजेस इन द प्रोसेस. मतलब आपने उस प्रोसेस को कितने नंबर ऑफ पेजेस में डिवाइड किया है, वही सेम नंबर मेरे पास नंबर ऑफ एंट्रीज होंगी. तो यानी मेरे पास कितने नंबर ऑफ पेजेस है यहाँ पे, 16. तो यानी नंबर ऑफ 16 टोटल एंट्रीज हैं, तो यहाँ पे 16 एंट्रीज मेरी पेज टेबल में बनेंगी. इस तरीके से मैं उसको 0, 1, 2 और अप टू 15 मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ. तो ये मेरे सारे क्या है, पेज नंबर्स, पेज नंबर. लेकिन अब इसके अंदर होगा क्या, इस पेज टेबल के अंदर होगा क्या, फ्रेम का नंबर. लेट से कि अगर मैं यहां पे लिख दूं फ्रेम नंबर 2, सिंपल, इस पेज टेबल में पेज नंबर 1 के कॉरेस्पॉन्डिंग लिख दूं फ्रेम नंबर 2, तो आप कह सकते हो कि ये वाला पेज कौन सा पेज नंबर है, P1. लेट से P1 पेज कहां पे पड़ा है, मेरा फ्रेम नंबर 2 में, सॉरी. तो मैं यहां पे इसको फ्रेम नंबर 2 में इस प्रोसेस के पेज को मैं यहां पे लिख सकता हूं. तो दिस इज हाउ वी एक्चुअली रिप्रेजेंट द स्ट्रक्चर. तो हमेशा जब भी सीपीयू डिमांड करेगा, सीपीयू जो भी नंबर क्रिएट करेगा, उस नंबर को हम पहले इसके अकॉर्डिंग कन्वर्ट कर लेंगे कि कितने उसमें पेज नंबर है और कौन सा बाइट नंबर है उस पेज का बाइट नंबर. क्योंकि ये वाला जो पेज है, लेट से कि ये पेज नंबर 1 है, इस प्रोसेस का पेज नंबर 1 है, इस पेज में कितने बाइट्स है वो ये बताएगा. मतलब इस पेज के अंदर 2^3 8, मतलब 8 नंबर ऑफ बाइट्स है. यानी हर एक पेज में 8 नंबर ऑफ बाइट्स. तभी तो मेरे पास टोटल पेजेस कितने हैं, 16, और हर एक के अंदर कितने बाइट्स है, 8. तो 16 into 8, what it is 128. तो यही तो हमने किया है कि हमारा जो साइज LA क्या आया था, 7 bit. तो 7 bit का मतलब क्या होता है, 128. तो इसको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं. तो सीपीयू जो भी एड्रेस जनरेट करेगा, उस एड्रेस को हम इसके कॉरेस्पॉन्डिंग कन्वर्ट करके फिर हम पेज टेबल में से चेक करेंगे कि वो वाला पेज नंबर किस फ्रेम में पड़ा है, फिर उस पर्टिकुलर फ्रेम में जाके, और फिर बाइट नंबर कैसे पता लगेगा, वो ये वाली बिट हमेशा रिप्रेजेंट करेगी कि एक्चुअल में कौन से नंबर वाला बाइट. टोटल नंबर ऑफ बाइट्स तो कितने, 8 है, लेकिन सीपीयू ने कौन से पर्टिकुलर बाइट की डिमांड की है, तो वो 0 to 7, जो भी इसमें 0 to 7 पड़े होंगे, उसमें से जो वाला भी मेरे को बाइट चाहिए, मैं वो सीपीयू को निकाल के दूंगा. सो दिस इज हाउ द एक्चुअल कॉन्सेप्ट ऑफ द पेजिंग एक्चुअली वर्क्स. तो इस तरीके के आपको काफी क्वेश्चंस गेट में पुराने सालों में भी मिलेंगे, और हो सकता है नेक्स्ट ईयर में भी इस तरीके का क्वेश्चन आ जाए. तो इसीलिए इसको थोड़ा सा अच्छे से ध्यान से करना. थैंक यू.